कितने तुम गायब हो गए थे? ढाई साल परिवार लभदा रहा, तुम हूँ अचानक आ गए हो। मैं गुड़िया लुड़दा लुड़दा स्टेशन चले गया, तो उत्थे थक गया, सौ गया। तो मैं जो सवेरे अख खोल के वेखी तो मैं उत्थे हाँ उन्हें घर शाहपुर। शाहपुर? हाँ जी। वो कि घर से? फौजी एक दा घर, वो मेरे को पट्ठे पाउंदे ते काम करवाउंदे सी, ते एक फौजी उहदी घर दी ते उहदा मुंडा मैनूं कुड़दे हुंदे सी। इह भज्जण दा मौका जिहड़ा वा तुहानूं ढाई साल दे विच इक वारी वी नहीं मिलिया? पहले एक वारी मिलिया सी ना, फड़ लिया सी। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਆਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੁਣ? ਉਹ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਟਰਾਲੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਟਰਾਲੀ ਲਾਉਣ ਗਏ ਅੰਕਲ, ਅਤੇ ਉਹ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਭੱਜ ਉੱਠਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਅਤੇ ਤੁਰੇ ਆਇਆ ਆਪੇ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਮਿਲਦਾ ਮੈਡੀਕਲ ਸਟੋਰ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਕਿਰਿਆਨਾ ਸਟੋਰ ਹੈਗਾ ਮੋਤੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੈਮਰਾ ਦਿਖਾਇਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਬੱਚਾ ਸਾਡਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਲਵਾਉਂਦੇ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਇਹਦੀ ਫੋਟੋ ਵੇਖੀ, ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸੀ। ਸਾਰੇ ਮੰਦਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਭ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਆਪਾਂ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਂ ਬਲਕਿ ਰਸਤੇ ਜੇ ਰੋਡ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਰੋਡ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖਦਾ ਸੀ। 3 ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਣ ਲੱਗਾ। ਜੇ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਕਾਰਵਾਈ ਚੱਜ ਦੀ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਢਾਈ ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਕੋਟ ਨਾ ਖਾਣੀ ਪੈਂਦੀ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਡੰਗਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਹੀਨੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਫੋਨ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਲੱਭਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡਾ ਲੱਭਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ। ਚਾਈਲਡ ਲੇਬਰ ਐਕਟ ਵੀ ਇਹ ਬੜਾ ਸਟਰੋਂਗ ਇੱਕ ਐਕਟ ਹੈਗਾ, ਹਿਊਮਨ ਟ੍ਰੈਫਿਕਿੰਗ ਐਕਟ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜਾਂਚ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਿਊਮਨ ਟ੍ਰੈਫਿਕਿੰਗ ਸਿੰਡੀਕੇਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਦੇ ਕੇ ਕੋਈ ਸੰਘਾ ਕੇ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਗਿਆ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੂਰੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਹ ਦਹਾਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਬੱਚਾ ਗੁੰਮ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਹੀ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਫੋਰਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਗੇੜੇ ਲਾਉਂਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਦਾ ਬੱਚਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਰੀਬ ਢਾਈ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 12 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਜੋ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਥਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ, ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਕਰ ਲਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਬੱਚੇ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪੋਸਟਰ ਛਪਾਏ ਜਾਂਦੇ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਪੋਸਟਰ ਤਾਂ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਪੋਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਛਪਾ ਲਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਚਾਰੋ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪੋਸਟਰ ਕਿ ਇਹ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਲੱਭਿਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਢਾਈ ਸਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ, ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਤਾਂ ਢਾਈ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਉਹ ਬੱਚਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਘਰ ਪਹੁੰਚਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਬੱਚਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਢਾਈ ਸਾਲ ਬੱਚਾ ਘਰੋਂ ਗਾਇਬ ਰਿਹਾ? ਖਿਆਲ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਸ਼ੰਕਾ ਜਿਤਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਬੱਚਾ ਇੱਧਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜਾਂ ਉੱਧਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਸੀ ਪੁਲਿਸ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਦੱਸਦਾ, ਹਕੀਕਤ ਦੱਸਦਾ, ਹੱਡਬੀਤੀ ਦੱਸਦਾ, ਤਾਂ ਸਭ ਦੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਬਣਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਪਹਿਲੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਨਾਮ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਨਮਨ। ਅਮਨ? ਨਮਨ। ਨਮਨ, ਨਮਨ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਸੀ, ਕਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਸੀ? ਢਾਈ ਸਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਲੱਭਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਅਚਾਨਕ ਆ ਗਏ ਹੋ। ਮੈਂ ਗੁੱਡੀਆਂ ਲੁੱਡਦਾ ਲੁੱਡਦਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਚਲੇ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਥੱਕ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸੌ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰੇ ਅੱਖ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਸ਼ਾਹਪੁਰ। ਕਿੱਥੇ ਸੀ? ਸ਼ਾਹਪੁਰ? ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਕਿਹਦਾ ਘਰ ਸੀ? ਉਹ ਫੌਜੀ ਇੱਕ ਦਾ ਹੀ ਘਰ। ਅੱਛਾ, ਕੀ ਉੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੱਠੇ ਪਾਉਂਦੇ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਉਹਦੀ ਘਰ ਦੀ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਮੁੰਡਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ? ਪੱਠੇ ਪਾਉਂਦੇ ਬਸ, ਅਤੇ ਪੱਠੇ ਪੁੱਠੇ ਲਿਆ ਕੇ ਕਿ ਮੱਝਾਂ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ ਆ? ਹਾਂਜੀ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰਵੱਈਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ? ਮਾਰ ਕੁੱਟਦੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਅਤੇ ਕੁੱਟਦੇ ਸੀ, ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮਾਰ ਕੁੱਟ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ? ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਜੇ 2 ਮਿੰਟ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਕੁੱਟਦੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਸ਼ਾਹਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਜੇ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਮੱਝਾਂ ਗਾਈਆਂ ਸੀ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਡੰਗਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 4 ਕੁ ਡੰਗਰ ਹੈਗੇ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਤੇ 4 ਡੰਗਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ? ਹਾਂਜੀ। ਤਾਂ ਵੇਖੋ, ਲੱਖ ਲਾਹਨਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਇਹ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਨਸਾਨ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੈ,
एक बच्चा जिहड़ा वा घरों चला जाता है तो उहदे नाल मारकुट की जाती है, कहा जाता कि जे काम नहीं करेगा तो हड्डियां सेक दित्ती जाणगियां। तो कुटदे भी रहे आ, बच्चा दसदा पिया कि मारदे कुटदे भी सी, तो शर्म की गल है। इस तरह के लोगों के उत्ते कार्रवाई होनी चाहिए, पुलिस प्रशासन जल्द तो जल्द कार्रवाई करे। तो जो बच्चा पहुँचता है तो तुम पहले दसो आए किस तरह, इतने किस तरह पहुंचे हूँ? ढाई विसाखी वाले दिन ट्राली लैके आए ये, तो ट्राली लाने गए अंकल, तो बाकी सारे अंदर चले गए, तो मैं भज उठा किसी किसी पुछ के तो तुरे आए आपे। भजन का मौका जो तुम ढाई साल के एक बार भी नहीं मिले पहले? एक बार मिले ना, फड़ लिया है। अच्छा, फिर फड़ के की किया? फिर फड़ के फिर आख्या काम कर। दूजी बार एक दिन मैं सुन लिया कि इन्हें विसाखी ट्राली खड़नी आ, फिर मैं भज आया। हाँ जी, फोन फून करने की कोशिश नहीं की अपने परिवार? फोन फान नहीं देंगे ही, उन्होंने मुंडा एक कुंदा नहीं वह कुटदा हूं मैनू। अच्छा अच्छा, रेंदे कितने कोई कमरा दिता है या फिर मझा दे जगह तो सौंदे होंगे? मझा के लागे एक है थान जो उत्ता है जो उत्तर मजा रहा है। हाँ जी, तो डंगर के बच्चे सोना पैंता सी ढाई साल तो, तुहाडा बच्चा जो आया कि खुशी तो हुई होनी है, वो जो समा निकल गया वो असी घाटा पूरा नहीं कर सकते कि बच्चे का वियोग जो सताया तो, पर हूँ बच्चा पहुँच गया तुहाडे कोल। इस तो पहले की प्रतिक्रिया की रही सी, किस तरीके दे नाल तुसी लभण की कोशिश की, पुलिस को गए सी उदों पुलिस ने की रिस्पोंस दिता सी, सारा दसो शुरुआत तो। नाम दसो पहले। मेरा नाम गोपाल कुमार है, मैं इस्लामाबाद रहने वाला हाँ जी। मेरा बच्चा एतवार वाले दिन बच्चा सी 2 फरवरी 2020 जी, तो मैं 3 तरीक रिपोर्ट लिखाई सी कि मेरा बच्चा इस तरह गवाच गया, पुलिस मैं रिपोर्ट लिखी तो आप फिर वेरीफाई करने वास्ते कैमरे वगैरह लभदे ही जी। कैमरे वगैरह लगते ही तो कोई कैमरा विखांदा ही, कोई कैमरा विखांदा नहीं, कोई कहता मेरा कैमरा चलता नहीं, कोई कुछ कहता ही। चलो फिर भी किस तरह साढ़े घर लगे एक बंदा है मेडिकल स्टोर है तो किराना स्टोर है मोती किराना, उन्होंने अपना कैमरा दिखाया तो उस तो सूँ पता लगा कि बच्चा साढ़ा किस तरह कि गया, तो उन्होंने लभदे लवाते आप लास्ट यदि फोटो वेखी वीडियो वेखी जी रेलवे स्टेशन की ही, तो रेलवे स्टेशन वीडियो वेखी आप तो उस सू रेलवे रेलवे स्टेशन की वीडियो से सूँ 11वें दिन पता लगा सूँ कि सा बच्चा उत्थे पहुंच रेलवे स्टेशन गया ही। तो उस तो बाद पुलिस ने क्या कार्रवाई करो इस तो अगे, तो पुलिस कहें जी ये चल गया कितने रेलवे स्टेशन गया, तो कोई ट्रेन फड़ लिया कि भी चल गया कितों। तो उस तो बाद सूँ अगर किस पास कोई खबर नहीं कि बच्चा कि घर गया कितने गया कि गया, सूँ उस बाद कोई नहीं पता लगा ढाई साल के बच्चे जो सा बच्चा आया तो सूँ पता लगा। उस दरियान अभी भी फोटो वगैरह छिपा के सारे मंदिर गुरुद्वारे सब जितने तो लगता है आप जाते ही वेखन वास्ते, मैं बल्कि रस्ते जो रोड पर काम करना प्राइवेट तो रोड जाना सज्जे खबे वेंदा ही, 3 बारी मेरा एक्सीडेंट हो लगा, तो बच्चा मेरा मैं बड़ी खुशी हुई मेरा बच्चा मेरे घर आ गया। मैं जाके पुलिस रिपोर्ट कराई मुड़ के ऐप पर दस के उत्थे एस एच ओ साहब से मैंने कहते कि तेरी मैं हेल्प करा जरूर, एक साढ़े दिलप्रीत सर गए दिलप्रीत सिंह सैनी जी वो भी नाल मेरे गए तो उन्होंने मैंने दिलासा दे रहा है कि तेरी मैं हेल्प पूरी करा तेरा पूरा इंसाफ किया जाएगा, तो उन्होंने रिपोर्ट में दस कराई उन्होंने दसा सारी गल एस एच ओ साहब न दिलप्रीत सैनी साहब हूँ तो दस दिता। तो जो लगता नहीं कि पहला पुलिस कार्रवाई चज की कर देंदी तो बच्चे ढाई साल उत्थे कुट ना खानी पैंती, बच्चे उत्थे डंगर के रहना पैदा, पुलिस तो लभदी नहीं, पुलिस ने सू महीने वाडे फोन कर दिया तो बच्चा लभा है, तो मैं सर लगा तुम दस दिए तुम्हें किया साढ़े वास्ते, उन्हें तो अब तक कुछ किया नहीं पुलिस ने। जी कैमरे की मैं गल दसा तो जे मेरे भरा कैमरे की नॉलेज नहीं होनी सी तो अपन सू कैमरे का पता भी लगना बच्चा कितने गया साढ़ा नहीं लगना ही पता कितने का पता ही लगना सी, उत्तर मेरे भरा आंता जो सारे कैमरे खोल के कापी करके ही रात सारा परिवार फैमिली वेखते कि बच्चा साढ़ा कितने गया, अभी बड़ी कोशिश की लभन की। अच्छा पोस्टर जो पुलिस ने तुम्हें पोस्टर ला दो या तुम अपने वालों सोचा कि अपने वालों पोस्टर लाया, पुलिस ने कोई गाइड नहीं किया? पुलिस ने जो मैं गया सीपी साहब को मिलया तो सीपी साहब ने कहा कि नहीं करते कि लभद क्यों नहीं गए, उस को साढ़े को पोस्टर मंग के लै गए कहते लवाता सारे स्टेशन, जे सारे स्टेशन लवा तो पुलिस चौंकियों क्यों लगे साढ़े बच्चे का पोस्टर। इस तरह के महकमे भी असं चंद जे खाखी वर्दी वाले ने उन्होंने भी लानत कहने कि कोई परिवार का बच्चा चला गया तो वो लभ लभ कमले हुए तो पुलिस ओ उस चीज़ का फायदा चुक रही है, पुलिस कह रही है कि पोस्टर भी दे दो आप ला दें, यानी कि पुलिस का कोई काम नहीं बनता, असी 1000 रुपया सैलरियाँ लेंगे ने तो फिर भी काम अपना पूरे तरीके नहीं करते, जे बच्चे सही तरीके लभण में अगह वधे होंगे तो 2.5 साल इंतजार ना करना पड़े। नहीं सर, जे पुलिस ने कोशिश किया साडा बच्चा पहला लभ जाना सी, वो कहते सारे थावान जिन्हें भी थाने गए सैड के सारे इतलाह करता है बच्चा तो गली महल मतलब लोकल गए बच्चा तो क्यों लगा बच्चा साढ़ा फिर। अच्छा रूह कंबी फिर अपनी जो बच्चा आके दसदा पाया कि इस तरह मेरे ना करते पे सर, रूह तो बहुत ज्यादा कंबी मैंने तो समझ नहीं मैं करा की करना, मेरे मैं तो पैर थल जमीन खिसक गई जी, पहले उम्मीद छड़ दी सी की लग्या की सी जो नहीं लभ्या सी 6 महीने तुम जोर लगाया होगा साल लगाया होगा उस तो बाद की आस हैगी सी? मैं सर आस लाई हुई आएगा जरूर। हाँ जी ਹ
बिल्कुल जिहड़े हंजू तुसीं देख रहे जे ये हंजू निकलने ने, क्यों निकलने ने, क्योंकि बच्चा मिल गया, उम्मीदां लाईआं होईआं सी, एक रोशनी जिहड़ी नज़र आउंदी सी हर वेले कि बच्चा जरूर आएगा, बच्चा जरूर इत्थे पहुँचेगा, पर उम्मीदां दे नाल गल नहीं बनदी। पर जदों अज बच्चा पहुँच गया तो अज हंजू नहीं रुकते पे, जदों बच्चे ना जिहड़ी हड बीती हुई है, बीती है सारी, तो वह जदों दसदा पिया तो पैरां थलों जमीन निकलती है कि इस तरह के हालातों के मेरा बच्चा रहिंदा रहा, इस तरह डंगरां दे विच मेरे बच्चे नूं रख्या गया सी, तां दिल जरूर रोंदा पिया। तो वड्डी गल है कि पुलिस ने कार्रवाई की है, पुलिस जिहड़ी है वह कितना कितें अपना पल्ला झाड़दी क्यों नज़र आती जदों कोई भी इस तरह का काम हो जाता। पवन जी साढ़े नाल मौजूद है, पवन जी बड़ी वधिया तुसीं हैल्प करदे पे इहनां दी, तुसीं इहनां नूं साडे कोल लै के आए, थाने लै के गए जे, दसो की होना की चाहिए, किस तरीके दे नाल होना चाहिए। देखो पंजाब दे विच जिहड़ा केंद्रीय मंत्रालय हैगा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयरस हैगा, गृह मंत्रालय हैगा, उन्होंने पंजाब नूं पिछली बार 17 मार्च 2021 दे विच एक चिट्ठी भी लिखी सी, जिहदे विच उन्होंने गल कीती सी कि जिहड़े बॉन्डेड लेबर हैगे आ जिहड़े बॉर्डर एरियाज दे विच, चाहे गुरदासपुर है, अमृतसर है, फिरोजपुर है, अबोहर है, इहदे विच इदां दे एरियाज दे विच बहुत सारे प्रवासी मजदूर जिन्हां नूं बॉन्डेड लेबर बना के एक्सप्लॉयट किया जा रहा, जिन्हां नूं ईवन नशा भी दिता जाता काम कराने के लिए, जिन्हां नूं मारिया कुटिया जाता, जिन्हां दे जिहड़े हालात है बहुत बदतर हैगे आ, और उहदे विच चाइल्ड लेबर भी बहुत वड्डी तादाद दे विच हैगी आ। इस तहत ही उन्होंने पंजाब सरकार कोलों भी उदों जवाब मंगिया सी, ते उदों दे कंटैंपरेरी जिहड़े चीफ मिनिस्टर सीगे कैप्टन अमरिंदर सिंह, उन्होंने गल की सी कि पंजाब दे किसानां नूं बदनाम करन दी जिहड़ी गल केंद्र सरकार ने की है। पर देखो तनकीद बराए तनकीद, मतलब कि किसी नूं क्रिटिसाइज कर ले ही क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए। जिथे केंद्र ने, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयरस ने BSF बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की इनपुट के उत्ते एक गल वाजे की सी कि इदां दे बहुत सारे लोग बॉर्डर एरियाज दे विच रह रहे हैगे जिहड़े प्रवासी ने, उन्होंने हालात बहुत माड़े आ, कई सिर पर कीड़े पे है, कई कपड़े पाने नहीं है, रोटी खाने नहीं मिलती, उन्होंने बॉडी स्केलेटन बन गई है, पिंजर बन गई, उन्होंने मारिया कुटिया जाता, उन्होंने जख्मों का इलाज नहीं किया जाता। उस तहत ही तुम देख लिया कि वो जी गल केंद्र ने चिट्ठी लिखी सी, एक बच्चा उस गल का नमूना हैगा साढ़े सामने हैगा, जिदे तहत देखो ये रेलवे स्टेशन तो गायब होया सी, ये छोटा बच्चा इहदी उम्र लगभग 12 साल सी, और उस तो बाद जो तो वापस अपने घर परतदा दौड़ के, वो कहिंदे ना कि माड़े दा की जोर मुहम्मदा नस जाना जां रोना, ये बच्चा उत्थे रोंदा सी और जो नसिया तो नस के रेलवे स्टेशन आया तो फिर पता करके किसी भी तरीके अपने घर पहुँचा, और इन्हें अपनी हड बीती जी सारी दसी। पुलिस जिहड़ा मेरे मित्र ने दिल अवतार सैनी जी, उन्होंने भी बड़ा सहयोग किया, और मिस्टर परनीत SHO ने, वो भी अच्छा आदमी हैगा, उन्होंने भी गल की कि असी ये उत्ते जो रेलीवेंट कार्रवाई बनती वो करांगे, उन्हां लोकां नूं असी फड़ांगे। समय दी पुलिस ने कुछ नहीं किया, समय दी पुलिस ने कुछ नहीं किया, और वेखण वाली गल ये हैगी आ कि पंजाब दे लोग कि अज भी इदां दे ब्रूटल लोग पंजाब दे विच मौजूद हैगे आ जिहड़े ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन करते हैं, और यह बच्चा चाइल्ड लेबर एक्ट के अंदर भी आता आर्टिकल 23 दे विच, जे किसी बच्चे नूं पढ़न लिखन तो रोकया जाता है, उसनों फ्रीली मूव करन तो रोकया जाता, अपने परिवार तो रोकया जाता, वो सारिया चीज़ों के उत्ते कीता जांदा। चाइल्ड लेबर एक्ट भी ये बड़ा स्ट्रोंग एक एक्ट हैगा, ह्यूमन ट्रैफिकिंग एक्ट हैगा, इहदे विच पुलिस नूं जांच करनी चाहिए आ, किसी तरह की ह्यूमन ट्रैफिकिंग सिंडीकेट तो नहीं हैगा, किसी तरह का कोई इस बच्चे को नशा दे के, कोई संघा के, कोई इदा की वारदात करके तो नहीं उत्थे तक पहुँचाया गया, इस गल की जिहड़ी पूरी जांच होनी चाहिए आ, और यह वेखना चाहिए कि होर किन्ने बच्चे, किन्ने व्यक्ति, किन्ने लोग इदा के वक् वक् स्टेट्स के अज भी है, लोगों की गिरफ्त में भी है, उन्होंने छुड़ा चाहिए। और मैं पंजाब सरकार जी नवी आम आदमी पार्टी की गवर्नमेंट आई है, भगवंत सिंह मान होना भी यह गल कहना चाहना कि अज जे पंजाब के इन स्टेट्स के जे इन जिले इदा के लोग है, उन्होंने जल्द तो जल्द आज़ाद करवाना चाहिए। ये 2022 है, कंटैंपरेरी युग, मॉडर्न युग हैगा, इस करके अज इदा ह्यूमन राइट्स वायोलेशन जो साढ़े पंजाब के नाम के उत्ते काला धब्बा बन जाए। पंजाब एक सभ्याचारक सकाफती स्टेट हैगी आ, लोग इतों के बड़े दयालू आ, पंजाब दे विच तां लंगर ही नहीं मुकदे, पर जिथे कहिंदे दीवे तले हनेरा, वो कहिंदे ना जी कि बाल किसी का ना हो छुरी के नीचे, हल्के असगर में कभी तीर तराजू हो जाए। पंजाब दे लोग तो इदां दे लोग सी कि किसी नूं माड़ी गल नहीं करते, अपने हक्कां की गल करते, लोगों के फायदे नफे लिए जिहड़ा उह स्टैंड लै लैंदे सी। पर अज पंजाब दे विच कुछ अजिहे लोग भी हैगे जिहड़े इदां दा वतीरा लोगों के नाल कर रहे आ, लोगों के बच्चों के नाल कर रहे आ। तुसीं नोटिस करो कि दहाके पहलां एक बड़े अमीर शख्सियत का बच्चा गुम होया सी, ते मुख्यमंत्री पंजाब उदों भी कैप्टन अमरिंदर सिंह उन्हां दे घर ही पहुँच गए सी, सारी फोर्स उन्होंने घर के गेड़े लाउंदी सी। पर जे कोई गरीब का बच्चा गुम हो जाता तो उसकी गल भी सुनने वास्ते कोई जिहड़ा खड़ा नहीं हुंदा, उसनू कोई किसी तरह की पुछगिछ ही नहीं की जाती, किसी तरह की कोई वित्तीय सहायता, किसी तरह की कोई मैंटल सहायता, किसी तरह की परिवार को कोई भी सहायता जी नहीं दी जाती। सो ओवरऑल मैं बड़े
भरे मन भी कह रहा है और गुस्से भी ये गल कह रहा है कि पंजाब दे विच जे अज लोगों ने इदा के कोई बॉन्डेड लेबर बंधुआ मजदूर बना के रखे ने तो वह जदों भी उन्होंने कोल वीडियो पहुँचती हैगी है या संदेश मैसेज पहुँचता है तो उन्होंने छड़न की जेडे कार्रवाई वह अमल दरामद दे विच लै आउण नहीं तो उन्होंने बंदे बना के उन्होंने अच्छी तरह सारा समझा के पढ़ा के कानून तो फिर जेल दे विच भेजांगे फिर उन्होंने छुटकारा नहीं होगा उन्होंने परिवार उन्होंने बच्चे उन्होंने फैमिली फिर जेल दे विच जाऊगी जे उन्होंने इदा की कार्रवाई जी अमल दे विच लियांदी होगी। कुल मिला के जे असी कुल मिला के गल करिए सारी सूई असी लगता नहीं कि प्रशासन के उत्ते लटकती जाके क्योंकि सरकार वालों ऐलान कर दिए जाते हैं पर अमल जिहड़ा वा प्रशासन ने करवाना होंदा जिहदी जिम्मेवारी बनती है जिहदे साडे टैक्स कट के उन्होंने तनखावां मिलदियां सैलरियां मिलदियां तां इस तरह का माहौल जिहड़ा वा क्रिएट करने विच सब तो वड्डा प्रशासन का हाथ होंदा जे प्रशासन काम करे सही तरीके दे नाल तां सरकार ने जिहड़े ऐलान किए उहदा वी पालन लोकी करन। देखो गल तो यही है पंजाब दे विच पूरे देश दे विच कानूनां दी भरमार हुंदी है फिर किसी तरह भी उन्हां दी कानून की इंप्लीमेंटेशन नहीं होंगी अमल दरामद नहीं होंदा जो लोगों सुख सुविधावान चाहिए वो नहीं मिलती कानून व्यवस्था पंजाब का लॉ एंड आर्डर पिछले समय के कुछ थोड़े दिनों दे किन्ने मर्डर हो गए किन्ने लोगों धक्केशाही हो रही है शाम को कोई अपने बीवी बच्चों के नाल बाहर नहीं जा सकता स्नैचिंग होंगी है लॉ एंड आर्डर तो पंजाब का ऑलरेडी क्रिटिकल स्टेट के उत्ते है कि कोई बंदे कोई सेहत तलीम इदा दी गल कि भी मयसर नहीं है कि भी मुहैया नहीं है सो इस तहत ही ये तो मैं कहांगा कि पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी एजेंसीज़ की और बहुत सारे होर जिहड़े अदारे होंदे उन्हां दी बड़ी वड्डी नलायकी हैगी आ बड़ी वड्डी मैं कह सकदा कि शर्मसार करन वाली गल साडे सामने आई आ। मैं फिर कह रहा कि पंजाब दे उपर काला धब्बा इदां दी गल होना पंजाब दी छवि नूं डिमोरलाइज करदा डिमोलिश करदा काले धब्बे वांगू लगदा कोई भी बंदा चाहे अमीर होवे गरीब होवे उहदा बच्चा उह खुद भी उहदा परिवार भी एक सार ही हुंदा सारे साडे देश दे कॉन्सटीट्यूशन दे विच सारे लोग बराबर ने इको तरह के लोग ने एक तरह के ही नागरिक हैगे आ पर जे इदां दे हालात बनणगे पंजाब दे विच गरीबां नूं मारिया जाएगा कुटिया जाएगा लोगों के बच्चों नूं इदां अबडक्ट करके स्टेशनां तों चक्किया जाएगा फिर उन्हां को बॉन्डेड लेबर कराई जाएगी उन्हां नूं सट्टां लाईआं जाणगीआं और देखो तुसीं देखिया होगा कि वह मैंटली भी कई लोग बड़े अपसैट होए होंगे उन्होंने कपड़े पाने शरीर के उत्ते कई जख्म होंगे जिन्हों उत्ते कीड़े चल रहे होंगे उन्होंने बहुत सारे लोगों उतों वैक्यूएट कराया गया रीहैबिलिटेट कराया गया इदा दल्ला भी साढ़े सामने आई हैं तो मैं फिर ही पंजाब गवर्नमेंट में यह वॉर्निंग मैं कहना चाहना और प्रशासन को भी यह कहना चाहना कि तुहानू भी वॉर्निंग है कि तुसी ये गल्लां इंश्योर करो कि पंजाब दे विच अज दे समय दे विच इदां दी कोई बॉन्डेड लेबर ना होवे किसे गरीब दा बच्चा उहदे उत्ते जुल्म ना हो रहा होवे जबर ना हो रहा होवे उहदा जिहड़ा समाजी नुकसान आ मोराल नुकसान आ जिहड़ा उह कदी अपनी पढ़ाई तो वांझा हो गया इह बच्चा स्कूल पढ़दा सी और स्कूल तो पढ़ते पढ़ते जिहड़ा उसनू अबडक्ट कर लिया जांदा उत्थे लेबर कराई जांदी है इहदे परिवार दी इहदी जिंदगी हुण खराब हो गई सारे बंदे अपसैट हो गए परिवार ही अपसैट हो गया सो प्रशासन को इस गल ते बड़ी वड्डी शर्म करनी चाहिए है और फिर मैं अपील कर रहा पंजाब गवर्नमेंट नूं कि इदां दे सारे बॉन्डेड लेबर पंजाब दे विचों जल्द तो जल्द लोगों को छुड़ाने चाहिए है और जो सेंटर गवर्नमेंट ने यह चिट्ठी जारी की सी उहदा जवाब पंजाब सरकार नूं अज असी दे दिता सामने दे दिता प्रतख नूं प्रमाण की लोड़ नहीं हुंदी यह बच्चा सामने खड़ा वेरीफाई किया जाए और इसने दस्या भी है कि उत्थे बहुत सारे लोग इहदे फादर दी एज दे जिहड़े छोटे हुंदे होए काम करदे होणगे ते अज काम करदे उन्होंने। अच्छा किन्ने कि जाने होर हैगे ने उस पूरे पिंड दे विच एक शाहपुर पिंड आ एक पजै एक सामने उन्होंने पिंड है वाहवा पिंड च है तरह के। अच्छा किन्ने जाने अंदाजा 50 100 किन्ने जाने एक पिंड हो सारे पिंड ला के हो जाएंगे 100 बंदे 100 बंदा हो जाएगा जिहड़ा के बोंड है इस वेले। हां जी बॉर्डर लागे जिहड़े पिंड उच्चे भी होणगे। बाकी हुण मांग की करदे तुसीं भाई लास्ट सवाल मैनूं मेरे बच्चे नाल पूरा इंसाफ दित्ता जावे पर बड़ा सवाल है कि इस तरह जेकर किसी भी बच्चे बच्चा जिहड़ा वा किसी दे कल जाके इस तरह के काम करता पिया जे उहदे को मजदूरी करवाई जा रही है धक्के दे नाल उहनूं बोंड किया जाता तो वह उस माँ बाप से की बीतती होएगी इस खबर को देखने तो बाद अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं या पुलिस अधिकारियों नाल गलबात करके देखते हैं कि उन्होंने इस मामले के उत्ते अगला कदम की चुकया। ये बच्चे का ये मामला है भी ये फरवरी 2020 की गल है 2 फरवरी 2020 गोपाल कुमार ने पुलिस में इनफॉरमेशन दी सी कि उसका बच्चा जड़ा 2 फरवरी 2020 घरों खेडन लई गया तो घर वापस नहीं आया
उस वेले पुलिस ने यदि इन्वेस्टिगेशन की और वो बच्चा जड़ा या सीसीटीवी कैमरियां च ट्रैक होया सी और लास्ट वो रेलवे स्टेशन तक जड़ा बच्चा वो खुद ही जांदा होया पुलिस नूं नज़र आया सी। इस संबंध विच उस समय FIR दर्ज की गई सी 365 IPC के तहत बच्चे दे बाप दे स्टेटमेंट लैके FIR दी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन उहदे विच जो भी उहदा बच्चे दी इश्तिहार वगैरह सब कुछ निकलवा के उहदी प्रॉपर तलाश की गई सी पर वो बच्चा ट्रेस नहीं हो पाया सीगा। सर हुण वापस आया? हाँ जी, हुण वो बच्चा जिहड़ा वापस आ गया अपने घर और वापस आ के उसने जो भी कुछ अपने पेरेंट्स नूं दस्या उहदे बारे असी पूरी डीपली इन्वेस्टिगेशन करांगे। उहदे विच जे किसी का कोई भी कसूर निकलूगा तो उन्हां नूं बनदी सज़ा विच मिलेगी।